हेलो स्टूडेंट, मैं राहुल सर एमएस कॉन्वेंट स्कूल से। आज हम लोग ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से हाइड्रोजन गैस को आइडेंटिफाई कैसे किया जाता है इसको हम देखेंगे। तो हाइड्रोजन गैस का प्रोडक्शन हम सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन एंड एल्युमिनियम फोल की हेल्प से करेंगे। और इसमें जो केमिकल रिएक्शन है, सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट विथ एल्युमिनियम देन फॉर्म सोडियम एल्यूमिनेट एंड हाइड्रोजन गैस। तो हम इस एक्टिविटीज को देखेंगे। तो हम इस सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन में एल्युमिनियम फोल ऐड करेंगे तो इसमें हाइड्रोजन गैस निकलेगा। तो उसके लिए हमें जिन मटेरियल की रिक्वायरमेंट है वो टेस्ट ट्यूब और सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन एंड एल्युमिनियम फोल एंड कैंडल मैच स्टिक। ओके, तो अब हम लोग इस एक्टिविटीज को देखेंगे।